तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Vivo V23e 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोन ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इसको ऑन कर देना है। उसके बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने वाला हूँ जिसको करने के बाद आपका Vivo V23e 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप अपन Vivo V23e 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद अब आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। अब आपको बैक आना है। यहाँ पर आना है, शॉर्टकट एसेबिलिटी पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको एसेबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको एसेबिलिटी पर नीचे यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ऑडियो एडजस्टमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद यह बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है, मोनो ऑडियो, आपको Vivo V23e 5G फ़ोन के। तो यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होगा तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यह सेटिंग कंप्लीट करने के बाद अब आपको बैक आना है। चलिए मैं आपको तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो अब आपको आना है फ़ोन के अबाउट फ़ोन में। उसके बाद यहाँ पर नीचे आने बाद सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। उसके बाद आपको अपने पासवर्ड को इंटर करना है। उसके बाद आपको सिस्टम मैनेजमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको इसमें नीचे आना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह बहुत आपका इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होगा तो इसको भी ऑन कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका स्पीकर फटा हो चाहे साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो यही आपको 3 सेटिंग करना है। अब आपका Vivo V23e 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।